आपके बच्चे को बार बार सर्दी खांसी बुखार या दूध पीने में दिक्कत हो रही है तो मान लीजिए कि ये हो सकता है कि अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, ऊपरी श्वसन संक्रमण, इसमें जैसे एलर्जिक राइनाइटिस जिसमें छींकें, आंखें लाल हो और जैसे नाक से पानी, सर्दी आना, इसमें हम एलियम सिपा और सेबाडीला का प्रयोग करते हैं 30-30 पावर का। दूसरा संक्रामक राइनाइटिस बोलते हैं जिसमें बार बार सर्दी, गाढ़ा पीला हरा स्राव होता है, नाक से गिरते रहता है, इसमें आर्सेनिक एल्बम और पल्सेटला नाम की दवा जो है वो कारगर है। 30 पावर का इसका हम प्रयोग करते हैं।